फिर आप ब्रीडिंग सीजन में जाके ये रोना रो रहे होते हैं कि भाई हमारा तो जोड़ा नहीं लग रहा, जोड़ा लग रहा है वो क्रॉस कर रहा है, अंडे नहीं दे रहा। अगर अंडे दे रहा है तो अंडों में से बच्चे नहीं निकल रहे, अंडों की तादाद कम है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मलिक आमिर मीद और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मिनी ज़ू। तो हमारे चैनल को कर दें जल्दी से सब्सक्राइब। दोस्तों आज की वीडियो में जो है मैं आपको बताऊंगा कि ब्रीडिंग सीज़न जो है वो किस महीने से शुरू होता है, क्योंकि काफ़ी नए दोस्त इस हॉबी में आए होते हैं, उनको जो है इसका नहीं पता होता। और दूसरे नंबर पर मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, अगर आप इन टिप्स पर जो है वो आज से ही अमल शुरू कर देते हैं तो इंशाल्लाह ताला आने वाले ब्रीडिंग सीजन में जो है आप भी अपने परिंदों से जो है सुपर डुपर बम्पर ब्रीड लेंगे। काफ़ी लोग होते हैं जो इन बातों पर जो है वो अमल नहीं करते, वो कहते हैं कि हम जो है वो ब्रीडिंग सीजन में जाके देखेंगे, इन चीज़ों पर अमल करेंगे, इन टिप्स पर अमल करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप जो है आज से इस पर अमल नहीं करेंगे तो आगे ब्रीडिंग सीजन में जाके आपको इतना फ़ायदा नहीं होगा जितना अगर आज से आप इन बातों पर अमल करते हैं तो आपको फ़ायदा होगा। जब आप लोग हमारी बताई गई ऐसी टिप्स को इग्नोर करते हैं तो फिर आप ब्रीडिंग सीजन में जाके ये रोना रो रहे होते हैं कि भाई हमारा तो जोड़ा नहीं लग रहा, जोड़ा लग रहा है वो क्रॉस कर रहा है, अंडे नहीं दे रहा। अगर अंडे दे रहा है तो अंडों में से बच्चे नहीं निकल रहे, अंडों की तादाद कम है, और अगर बच्चे निकल भी आते हैं तो बच्चों को फीड नहीं करवा रहा। इस तरह के मसाइल का सामना फिर आपको ब्रीडिंग सीजन में करना पड़ सकता है अगर आप जो है आज से इन टिप्स पर अमल नहीं करते। तो मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आपने एंड तक पूरा देखना है ताकि आप अपने परिंदों से जो है वो ब्रीडिंग सीजन में जो है 6-6 7-7 अंडे बच्चे जो है वो ले सकें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ब्रीडिंग सीजन कब शुरू होना है। देखें दोस्तों, जून जो है वो ख़त्म होने वाला है, कोई 6-7 दिन रह गए हैं जून के, इसको हम जो है वो कंसीडर नहीं करते, हम जुलाई से शुरू करते हैं। जुलाई, अगस्त, सितंबर 3 महीने जो है वो ब्रीडिंग सीजन में रह गए हैं। अक्टूबर में जाके जो है वो मटकी और बॉक्स लगना शुरू हो जाते हैं काफ़ी इलाकों में, यानी कि टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल होना शुरू हो जाता है। मानसून जो बारिशें होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं तो टेम्परेचर नॉर्मल होना शुरू हो जाता है, तो काफ़ी इलाकों में जो है वो ब्रीडिंग बॉक्स और मटकियाँ लगना शुरू हो जाती हैं। लोग अपने परिंदों से जो है वो ब्रीड लेना शुरू हो जाते हैं, यानी कि सिर्फ हमारे पास 3 महीने रह गए हैं। अब इन 3 महीनों में जो है हमने तैयारी करनी है अपने परिंदों से अच्छी ब्रीड लेने की। तो दोस्तों मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करता हूँ। सबसे पहले नंबर पर जो टिप है वो ये है कि आपने अपने परिंदों को जो है वो वाइटलिन सिरप और कैल्शियम पी सिरप ये नहीं रोकना। ये तो मैंने जो है ना इस सीज़न में भी एक वीडियो बनाई थी कि आपने ये 2 सिरप जो है ये गर्मियों में भी नहीं छोड़ने। लेकिन अगर आपसे लापरवाही हो गई है, आपने पहले इनको यूज़ नहीं करवाया, तो आज से ही आप इनको कैल्शियम पी सिरप, वाइटलिन सिरप जो है वो 3-3 दिन के गैप से जो है हफ्ते में एक बार दोनों सिरप को जो है वो इस्तेमाल करवाएं। अगर आपको जो है इसका इस्तेमाल फ़ायदे नुकसान नहीं पता तो हमारे चैनल पर वीडियोस अवेलेबल हैं। कैल्शियम पी सिरप आगे मिनी ज़ू लिखेंगे तो आगे हमारी वीडियो शो हो जाएंगी। अगर आप वाइटलिन के बारे में जानना चाहते हैं तो वाइटलिन सिरप आगे मिनी ज़ू चैनल लिखेंगे तो हमारी वीडियो तो आपके सामने शो हो जाएंगी। वो वीडियो देखें तो आपको इन सिरप के फ़ायदे और नुकसान का पता चल जाएगा। जो अगली टिप है वो ये है कि आपने अपने परिंदों को जो है वो ग्रीन फूड जो है वो ज़रूर देना शुरू कर दें, आज से ही देना शुरू कर दें। ग्रीन फूड वो फूड होता है जो कि हरे पत्तों वाली जैसे सब्जियाँ होती हैं, टिंडे, कद्दू, इस तरह की जो भी हरे पत्ते वाली सब्जी होती हैं वो अपने परिंदों को जो है वो बाकायदगी से डालना शुरू कर दें। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। तो अगर आप अपने परिंदों को ग्रीन फूड देते हैं तो परिंदा आपका जो है वो सेहतमंद होगा, उससे गर्मी से लड़ने की ताकत जो है वो बढ़ेगी। अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है ना, इंसान भी बहुत मुश्किल से बर्दाश्त कर रहे हैं। तो अगर आप ग्रीन फूड अपने परिंदों को खिलाते हैं तो उसमें पानी की मिकदार ज़्यादा होती है। जब परिंदा ग्रीन फूड खाएगा तो उसकी खुराक की कमी भी पूरी होगी और पानी की कमी भी पूरी होगी, तो वो सेहतमंद रहेगा। और जब सेहतमंद होगा तो आगे ब्रीडिंग सीजन में जाके अच्छी ब्रीड करेगा। जो अगली टिप है वो ये है कि आपने आज से ही अपने परिंदों को जो है वो एग ब्रेड जो है वो इस्तेमाल करवाना शुरू कर दें। 3 महीने रह गए हैं, काफ़ी लोग कहते हैं हम सीज़न में जाके जो है वो एग ब्रेड जो है वो यूज़ करवाएंगे। लेकिन अगर आप लोग आज से ही जो है वो एग ब्रेड यूज़ करवाना शुरू कर देते हैं तो आपके परिंदों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा अंदरूनी तौर पर। एक तो परिंदा जो है एग ब्रेड को खाता भी शौक़ से है, और जब ये खाएगा तो इसमें जो बाकी कमी होती हैं वो सारी पूरी हो जाएंगी और आगे ब्रीडिंग सीजन में जाके जो है
अच्छी ब्रीड आप अपने परिंदे से ले सकते हैं। कुछ लोग कहेंगे कि एग ब्रीड अभी नहीं यूज़ करवाना चाहिए, गर्मी है। आप करवा सकते हैं, बिल्कुल करवा सकते हैं, पूरा साल भी करवा सकते हैं आप। लेकिन इस्तेमाल करवाने का तरीका है कि आपने अभी जो है हफ्ते में एक बार जो है वो एग ब्रेड यूज़ करवाना है अपने परिंदों को। ये नहीं है कि आप हफ्ते में जो है वो 3-4 बार यूज़ करवा रहे हो, ये नहीं करना। हफ्ते में एक बार करवाना है। जब 3-4 बार यूज़ करवाना हो हफ्ते में, तो मैं आपको वीडियो बना के साथ जो है वो गाइड करता रहूँगा। अभी फिल वक्त आप हफ्ते में एक बार अपने परिंदों को एग ब्रेड जो है वो यूज़ करवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों काफ़ी किस्म की ब्रीडिंग प्रोडक्ट्स मिलती हैं, हमारे पास भी अवेलेबल है। मैंने जो है पिछले 2 साल अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कामयाबी के साथ सेल किए हैं, उनके बड़े अच्छे रिस्पॉन्स आए हैं। लोगों के पास ब्रीड बहुत ज़बरदस्त है। ये पूरे पाकिस्तान में मैंने जो है वो डिलीवर किए हैं प्रोडक्ट ब्रीडिंग वाली। आप भी जो है वो यूज़ करवाना शुरू कर दें। आपको अगर मुझसे मंगवानी है तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर रब्ता करें, मैं आपको गाइड कर दूंगा। हमारे पास ब्रीडिंग फार्मूला भी होता है जिसमें सब कुछ हमने जो है वो मिक्स किया होता है मखसूस तादाद में, वो भी आपको मिल जाएगा। और अगर आप कोई चीज़ सेपरेट बाय करना चाहते हैं तो वो भी मिल जाएगी। हमारे ब्रीडिंग फार्मूला में खुश्क झींगा शामिल होता है, खुश्क झींगे का पाउडर होता है, मछली शामिल होती है, मछली का पाउडर होता है, केकड़े का पाउडर होता है। उसके अलावा हमारे पास जो है ये समुद्री सिप्पी होगी, समुद्री झाग हो गई, इसका पाउडर शामिल होता है, एग शेल का पाउडर शामिल होता है, और मोरिंगा वगैरह ये सारी चीज़ें जो है वो शामिल होती हैं एक ख़ास मिकदार में। ये सारा कुछ हमने मिक्स किया होता है। अपने परिंदों को जो है आप अगर यूज़ करवाना चाहें तो हमसे मंगवा सकते हैं। इसके इंतहाई शानदार रिज़ल्ट हैं। काफ़ी लोग मेरी वीडियो देख रहे होंगे, वो इस बात से एग्रीड होंगे कि उन्होंने मुझे पिछले साल मंगवाया था, उससे पिछले साल भी मंगवाया था, तो उनके परिंदों ने काफ़ी अच्छी ब्रीड की थी। अगर आप जो है मुझसे नहीं मंगवाना चाहते हैं, नो प्रॉब्लम, लेकिन आप ये यूज़ ज़रूर करवाएं। आपके परिंदों को ही फ़ायदा होगा कि आपको कहीं से भी मिलती हैं, आपके इलाके से आपको मिलती है, कोई भी चीज़ मिलती है तो आप वहाँ से बाय करें, अपने परिंदों को यूज़ करवाएं। देखें अभी से ये चीज़ें अगर आप यूज़ करवाएंगे तो फिर आपके परिंदों को ब्रीडिंग सीजन में फ़ायदा होगा, वो अच्छी ब्रीड करेंगे, ज़्यादा ब्रीड करेंगे इंशाल्लाह। जो हमने ब्रीडिंग फार्मूला बनाया वो बिल्कुल कुदरती है, उसमें कोई भी जो है लेबॉर्ट्री वाली चीज़ शामिल नहीं है। इस्तेमाल का तरीका सारा कुछ हम आपको व्हाट्सएप पर गाइड कर देंगे। आपको ये चीज़ें कहीं से भी मिलती हैं, आप लेकर आएँ, अपने परिंदों को इस्तेमाल करवाएं तो आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों ये चंद एक टिप्स थी ब्रीडिंग के हवाले से, अगर आप इन पर अमल करते हैं तो आपके बर्ड इंशाल्लाह ताला अच्छी सुपर डुपर ब्रीड करेंगे ब्रीडिंग सीज़न में जाके। दोस्तों आहिस्ता आहिस्ता मैं जैसे ब्रीडिंग सीजन में करीब आता जाएगा, मज़ीद भी मैं आपके साथ जो है वो टिप्स जो है वो शेयर करता जाऊँगा। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी इतनी थी। इंशाल्लाह ताला अगली किसी मालूमाती वीडियो में आपसे दोबारा मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।